ride with me. Don't gotta worry for the both of us. जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक न्यू व्लॉग। जैसे पता मैं आपका व्लॉगर 3 छोटे मोटे व्लॉग बनाते रहता हूँ। आज मैं व्लॉग बना रहा हूँ, बाइक रिपेयर करा रहा हूँ। बाइक थोड़ा ख़राब हुआ है, उसका लगवाना चीज़ सी लगवानी है, तो जाते हैं, आपको मिलते हैं उधर जाके। A few inches later. ये टूटा हुआ देखें, सारा ये टूटा हुआ है, लाइट टूटी हुई है देखिए। केक आप वो ऐसे फ्रेश भी करते हैं जाके, इसको धोते छोते भी हैं, इसको जाते हैं, मिलते हैं जाके वहाँ आपको। ये आ गया मोटरसाइकिल, बस तैयार हो रहा है, बस थोड़ा सा तैयार करते हैं तो उसको गराजियाँ डालनी है, गराजियाँ पीछे गराजियाँ चैन टाइट करना, मोबाइल ट्वीलर पीछे लाइट चैन कवर सब कुछ करना है। मिलते हैं आपको सही करके, साइकिल तैयार करते हैं आपको। आ रहे हैं पेट्रोल लेने, जाते हैं बाइक के लिए, थोड़ा सा ज़रूरत पड़ गया हो, जाते हैं पेट्रोल। जैसे मोटरसाइकिल मुकम्मल हो गया है, मोटरसाइकिल मुकम्मल सारा तैयार हो गया, तो जाते हैं भाई से पैसे से पूछते हैं कितने, तो मुकम्मल हो गया मोटरसाइकिल सारा। A few moments later. जैसे मैं आ गया हूँ वापस, मोटरसाइकिल तैयार मुकम्मल हो गया सारा, मोटरसाइकिल मुकम्मल हो गया, बस अभी सर्विस करते हैं इसको सर्विस करते हैं VIP करके, तो मिलते हैं आपको। चमक रहा है, फुल टैट हो गए से VIP चमक रहा है। साइकिल तो मैंने धो लिया, मुकम्मल हो गया सारा, तो सब मुकम्मल हो गया इंशाल्लाह। तो व्लॉग तो मेरा अच्छा लगा होगा सबको, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा, और खुदा हाफिज़।